हेलो गाइस, सो हम बैक इन विद अनदर ब्लॉग। तो जैसे कि आपको थंबनेल देख के पता चल गया होगा, आज हम जा रहे हैं टायर चेंज करने मेरी बाइक का। और अभी मैं ऑफिस से निकला हूँ, पहले घर जाएंगे देन टायर चेंज करेंगे। ये रही हमारी बाइक। कमेंट से बताना कैसे लग रहे हैं मिरर्स। A few inches later. तो हम पहुँच गए घर पर। तो अभी मैंने बैग रख दिया घर पे और हम जा रहे हैं बाइक धुलवाने। ठीक है सर। हीट हो रही है तो सरकार दी है नहीं, ऑफिस से आ रहा हूँ भाई। अरे भैया ब्लॉग आ रहा है। Yeah, right. तो गाइस अब बाइक चुकी है धुल और मेरे को अब जाना चाहिए टायर चेंज करवाने, बट मैं नहीं जा रहा। क्यों? क्योंकि बाइक का टायर चेंज करना है। और एक बहुत बड़े राइडर ने कही है बात कि अगर तुम टायर चेंज करो और तुम बर्नआउट ना मारो तो ये बहुत अशुभ होता है, और वो राइडर मैं ही हूँ। भाई को बाइक की फ़ोटो खिंचवानी है। किस भाई, एज़ यू कैन सी मैं यहाँ पे अकेला हूँ और अभी मैं वहाँ पे एक्सीडेंट हो गया, पता नहीं था, बट इट्स ओके। तो हाँ, अभी मैं अकेला हूँ और मेरे को बर्नआउट करना है, बट अगर मैं बर्नआउट करूँगा तो कैमरा कौन पकड़ेगा। तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इसे मैग्नेटिकली माउंट कर दें। बड़ा सॉरी। काफ़ी सारे फेल अटेम्प्ट के बाद हम जा रहे हैं टायर चेंज करवाने फाइनली। लेट्स गो।
few inches later. तो हम पहुंच चुके हैं अपोलो टायर्स पे। टाइम तो काफ़ी हो गया है, 9:47 7:47। ये देखो भाई टायर सीधा घिस चुका है। तो ये है टायर। अपोलो H1 अल्फ़ा H1। इसका ईयर ऑफ मैन्युफैक्चर 25 और 23rd वीक में ये बना है। यहाँ से हम चेक कर सकते हैं। तो देखो ये है अपोलो H1 और ये स्टॉक। मडगार्ड रिमूव कर दिया, ये वाला भी रिमूव हो गया। हाँ बस स्टैंड लेकर आ रहे हैं, स्टैंड पर खड़े अच्छा। करेंगे इसे, क्योंकि इसमें मेन स्टैंड नहीं होता ना, अपने पास स्टैंड होता है स्पोर्ट बाइक के लिए अलग से, वो लगाएंगे। वैसे मोटा तो यही लग रहा है अभी स्टॉक वाला, ये जो लगा हुआ है टायर, क्योंकि ये लगा नहीं शायद इसलिए। अभी जब ये अपना दिन तक फिट होएगा ना, जब चौड़ेगा ये, अच्छा। है वो फिट हुआ, ये ऐसे ही रखा हुआ। लेकिन भैया एक बात है, ये टायर ना एक ही बार पंचर हुआ है अभी तक। हो गया फिट बोथ साइड से। होगा फिर। क्या बात है। सेंटर में Approximately 10 hours later. तो सेम व्लॉग अनदर डे। तो लास्ट जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे तब रात हो गई थी, इसलिए मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया। और ये है टायर हमारा आफ्टर इंस्टॉलेशन। अभी मैंने मड गार्ड रिमूव कर दिया है इसके लुक को इन्हांस करने के लिए, और अब मैं सोच रहा हूँ कि टेल टाइडी भी छोटी वाली लगवा दूँ, क्योंकि इसके वजह से काफ़ी छुप जा रहा है टायर। तो ये टायर मैंने अपग्रेड इसलिए करवाया क्योंकि हम लोग एक ट्रिप पे जाने वाले हैं, एंड होपफुली जब तक आप ये व्लॉग देखोगे जब हम ट्रिप पर ही होंगे, तो हाँ इसलिए हमने टायर चेंज करवाया था। और इस टायर को चेंज करवा के काफ़ी पॉजिटिव रिव्यूज़ है मेरे। तो अगर आपके पास NS 400 है तो आपको जो टायर चेंज करवा लेना चाहिए, क्योंकि उसमें ग्रिप नहीं होती और ब्रेकिंग बहुत बेकार हो जाती है उन टायरों से। इन टायरों से काफ़ी अच्छी हो रही है। तो जो स्टॉक टायर होता है NS 400 का वो 140 सेक्शन का होता है, एंड दिस इज़ 150। तो लाइक इसमें ग्रिप काफ़ी अच्छी है। और इस टायर की एक और अच्छी बात है कि इसमें यहाँ तक ग्रिप है। सो लाइक लीन करने पर यहाँ तक हमें ग्रिप प्रोवाइड होती है, जो कि प्रीवियस स्टॉक टायर में नहीं थी। और लुक भी अच्छा आ गया है काफ़ी बाइक का ना। अपोलो अल्फा H1 वाइट, इतना वन हैंड नहीं, क्या कहेंगे इसे, वन पाम। One eternity later. तो अब मैं ऑफिस से निकल चुका हूँ, घर निकल रहे हैं हम लोग। और मैंने कल ही बाइक वॉश करवाई थी, इतने दिनों से टेम्परेचर एकदम हाई हो रखा था, धूप वूप हो रखी थी। कल मैंने बाइक धुलवाई,
तो डेफिनेटली आज बारिश होनी थी, और देखो आज बारिश हो गई। अब बारिश में ले जाना पड़ेगा, बाइक को गंदी हो जाएगी फिर से, पर क्या कर सकते हैं। ये देखो सिर्फ नया टायर, कूल लग रहा है भाई। सो यार दैट्स इट फॉर द व्लॉग, और इसी के साथ मैं इस व्लॉग का एंड करता हूँ। आई होप यू गाइज लाइक दिस व्लॉग। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ डू लाइक, कमेंट एंड शेयर्स, एंड मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में।